तो मित्रों कैसे हो। आज मैं और मेरी मम्मी चल देते थे अपने नानी के घर की ओर। थोड़ी देर बाइक चलाने के बाद मैं रुक जाता हूँ टोल पे, क्योंकि यार मैं अकड़ गया था। कहाँ से अकड़ा था वो मैं बता नहीं सकता। फिर मम्मी बोलती है अपने मामा के लड़कों के लिए कुछ ले तो ले। फिर क्या मौके का फायदा उठाता हूँ और पीता हूँ स्प्राइट और आलू भुजिया। रास्ते में देखता हूँ मैं अपनी मम्मी का विद्यालय, जहाँ पर मम्मी बचपन में पढ़ती थी। फिर नानी के घर पे पहुंचने के बाद हम चल देते अपनी मौसी के घर पे, जिनकी अभी हाल ही में शादी हुई थी। देखो यार, मम्मी ने इतनी बात की कि शाम ही हो जाती है। मैं तो घर आते ही सो जाता हूँ, क्योंकि मैं थक रखा था। फिर सुबह उठ के देखता हूँ मामा जी के लड़कों ने फंसा दी थी बॉल पेड़ पे, तो उसे निकालने के बाद हमारा हो जाता है घर जाने का टाइम। फिर चल देते अपने घर की ओर। रास्ते में खड़े होने के बाद बनाई हमने थोड़ी बहुत वीडियो। मौसम हो रहा था एकदम चकाचक। फिर थोड़ी देर में हम पहुंच जावे अपने घरों। तो मित्रों आज के ब्लॉग में इतना ही, मिलते हैं आपको कल नेक्स्ट ब्लॉग में।